किडनी फ्रेशर भी आपको 100 बच्चे पे 10 ml के हिसाब से आपको देना होता है। 100 ml दे रहे हैं इस बाल्टी में, 100 ml और 250 ml इसमें 450 ml 4500 बच्चों के लिए दे रहे हैं। 100 ml पे 10 ml दिया जाता है, उस हिसाब से 450 ml एक किडनी फ्रेशर डाले हैं। किडनी फ्रेशर डालने से जो चूजे हैं उसमें किसी भी तरह के किडनी से संबंधित बीमारी नहीं होगा, उसका पाचन बढ़िया होगा और उसका जो बढ़वार है वो काफ़ी बढ़िया होगा।